नमस्कार, मैं हूँ शंपा सहाय और आज हम बना रहे हैं मटर पनीर। मटर पनीर बनाने के लिए हमें जिन चीज़ों की ज़रूरत है वो है ग्रेटेड अनियन, टमाटो प्यूरी, पीस, क्रीम, लहसुन, अदरक, चॉप्ड कोरिएंडर, नमक, गरम मसाला, लाल मिर्च, धनिया पाउडर, चीनी, पनीर और तेल। इसको बनाने के लिए हम सबसे पहले एक माइक्रोवेव सेफ बोल लेंगे और इसमें हम ऑयल डालेंगे। ऑयल को हम 30 सेकंड के लिए पहले गरम कर लेते हैं। ये तेल हमारा अब गरम हो चुका है और इसमें अब हम ऐड करेंगे प्याज, अदरक लहसुन का पेस्ट। चूँकि इसे हम माइक्रोवेव में बना रहे हैं इसलिए हम इसमें टमाटर पेस्ट भी अभी डाल सकते हैं। अब हम इसमें सारे मसाले ऐड करेंगे। ये है धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला। अब हम इसे ढकेंगे और ढककर 100% पावर पर 3 से 4 मिनट के लिए पका लेंगे। तीन मिनट कंप्लीट हो गया और ये प्याज अब भून के तैयार है। इसे हम निकाल कर चेक करते हैं। यहाँ ऑयल अच्छे से सेपरेट हो चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे मटर। इसमें हम सॉल्ट एडजस्ट कर लेंगे। थोड़ा सा शुगर भी ऐड करेंगे। इसे अच्छे से मिक्स करके फिर कवर करके हम 2 से 3 मिनट तक 60 to 70% माइक्रोवेव पर कुक करेंगे। अब हमने अपने माइक्रोवेव की पावर 60% पर सेट कर लिया और इसे हम करीब 7 से 8 मिनट पका लेंगे। इससे ये मटर अच्छे से भूनकर तैयार हो जाएगा। अब हमारा मटर भी भुन गया है। अब हम मटर को बाहर निकालेंगे। इसमें पनीर ऐड करेंगे। ये मटर हमारा भुन के तैयार है। अब इसमें हम पनीर ऐड करके इसे कवर करके फिर 2 से 3 मिनट पकाएंगे। और अगर इसमें हम अच्छा टेस्ट लाना चाहते हैं तो इसके पावर को हम स्लो करेंगे और उसके बाद इसे हम अगर 8 से 10 मिनट के लिए पका लें तो इससे पनीर का टेस्ट काफ़ी बढ़ जाएगा। तो इसे हम अभी 60% पावर पर सेट करते हुए 10 मिनट के लिए कुक करेंगे। ये हमारा पनीर अब भुनकर तैयार है। अब हम इसमें पानी डालेंगे और इसकी ग्रेवी बनाएंगे। इसमें हमने पानी ऐड किया और अब इसे हम फिर कवर करके 1 से 2 मिनट के लिए पका लेंगे। एक मिनट हमारा हो चुका है। अब हम इसे निकाल के इसमें क्रीम ऐड करेंगे। ये हमने इसमें क्रीम ऐड किया और इसे फिर 1 मिनट पकाकर इसे सर्व करेंगे। अब हम इसे फिर 1 मिनट के लिए पका लेंगे।
ये पनीर अब हमारा बनकर तैयार है, इसे हम निकालते हैं। और इसे एक सर्विंग बोल में डालेंगे। अब हम इसे थोड़े से क्रीम और हरा धनिया के साथ गार्निश कर लेंगे। हमारा मटर पनीर बनकर बिल्कुल तैयार है और इसे हमने पूरी तरह से माइक्रोवेव में बनाया है। हमने कहीं भी गैस का यूज़ नहीं किया है। ये है हमारा मटर पनीर। मटर पनीर बनाने के लिए हमें जिन चीज़ों की ज़रूरत है वो है पनीर 200 ग्राम, बॉयल्ड मटर हाफ कप, ग्रेटेड अनियन 2, गार्लिक जिंजर का पेस्ट 2 से 3 टेबलस्पून, टमाटो प्यूरी 2 टेबलस्पून, कोरिएंडर पाउडर 1 टेबलस्पून, रेड चिली पाउडर 3/4 टीस्पून, कोरिएंडर लीव्स 2 से 3 टेबलस्पून, शुगर हाफ टी स्पून, गरम मसाला हाफ टी स्पून, सॉल्ट टू टेस्ट, क्रीम 3 to 4 टेबलस्पून और रिफाइंड ऑयल। मटर पनीर बनाने के लिए हमने एक माइक्रोवेव सेफ बोल में तेल लिया और उसे 30 सेकंड के लिए गरम किया। जैसे ये तेल गरम हो जाती है फिर हम इसमें डालते हैं प्याज, अदरक लहसुन का पेस्ट, टमाटो प्यूरी, रेड चिली पाउडर, कोरिएंडर पाउडर और गरम मसाला। इसे डालकर हम माइक्रोवेव में 3 से 4 मिनट के लिए पका लेते हैं। फिर हम इसे निकालकर इसमें बॉइल्ड पीस ऐड करते हैं और साथ में सॉल्ट और शुगर भी ऐड करते हैं और इसे फिर 60% पावर पर 4 से 5 मिनट पकाते हैं। एक बार जब मटर पक जाए फिर इसे निकालकर इसमें हम पनीर ऐड करते हैं और इसे कवर करके फिर काफ़ी स्लो फ्लेम पर करीब 7 से 8 मिनट पकाएंगे। फिर इसमें हम पानी डालते हैं और 100% पावर पर 2 से 3 मिनट पका लेते हैं। जब एक बार पनीर ग्रेवी की कंसिस्टेंसी अच्छी आ जाती है फिर हम इसे निकालकर इसमें क्रीम ऐड करेंगे और 1 मिनट और पकाएंगे। फिर इसे क्रीम और कोरिएंडर के साथ गार्निश करते हैं।